नमस्कार मी वैशाली पाल, मी बुलेटिन चला ताजा, शहर संघटक खान ईद निमित्त आयोजन करण्यात आले होते शमशेर खान यांच्या जनसंपर्क कार्यालयात आयोजित करण्यात आलेल्या कार्यक्रमामध्ये सर्व जाती धर्माचे तसेच सर्व पक्षाचे ह्यात सहभागी झाले होते किरण मगरे प्रल्हाद जाधव सिद्धार्थ कापसे आनंद उगडे गायसमुद्रे सुरेश खान शिफा पावले युसुफ मेमन संतोष केणे एकनाथ मात्रे सुजाता परब रोहित कदम राणा सेठ प्रल्हाद जाधव दया नानगोरे सुरेश संकेत लोके रोशन खान नरगिस खान आदी अनेक मान्यवरांनी यावेळी सदिच्छा भेट दिली सर्वांना क्रांतिकारी जयभीम वालेकुम आज रमजान पूर्ण पवित्र महिना होता तो संपलेला आहे आणि आज संपल्यानंतर आजच्या दिवशी ईद आहे त्या ईदनिमित्त आम्ही साजरा करतो त्यांनी पण आम्हाला उत्सवाने बोलवलेला आहे तर खूप आनंद झाला यावर्षी दरवर्षी आम्ही मैं शमशेर खान आज हमने ईद की जो सेवई रखी है वो इस बेस पे रखी है कि जो आज ये माहौल देश का चल रहा है जो कुछ ऐसे कम दिमाग वाले लोग हैं जो हमारे हिंदू भाई के दिमाग में भी गलत फहमी डाल रहे हैं और मुसलमान के भी गलत फहमी डाल रहे हैं तो उनको हम ये दिखाना चाहते हैं कि हमारे साथ में अभी हर मज़हब के हर धर्म के लोग जुड़े हुए हैं आज सुबह से मेरे ऑफिस में तादार लगी हुई है अभी हमारे गाय समुंदर साहब जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है वो हमारे पास आए हुए हैं संतोष केने साहब आके गए ऐसे बड़ी बड़ी हस्तियाँ सुबह से अभी तक आ रही है अगर सच में मुसलमानों से नफरत होता हिंदू भाइयों को तो इतने लोग जो है हमारे पास भेंट देने के लिए नहीं आते थे लेकिन ये एक मिसाल है कि आज हम जिस तरह हमारे पूर्वज जो डेढ़ दो सौ साल तीन सौ साल पहले हिंदू और मुसलमान एक साथ रहने के बाद में पता नहीं चलता था कि कौन हिंदू है कौन मुसलमान है उसी तरह अभी भी वही माहौल रहेगा ये जो भड़काने वाले लोग हैं इनकी मार्केट बहुत जल्द बंद हो जाएगी क्योंकि हमारी जो मोहब्बत है वो सदा जिंदगी इसी तरह कायम रहेगी और आज मैं कल्याण डुम्बोली के डी साहब का भी धन्यवाद व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने दुर्गाड़ी किला पे जो आज उनका बंदोबस्त रखा था वो तारीफ़ काबिल है कि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इतना मैंने इतना उनको बेहतरीन तरीके से देखा है कि वो खुद जायज़ा ले रहे थे नमाज के जगह पे सबको समझा रहे थे और बहुत अच्छे से हमारा नमाज जो है मुकम्मल हुआ इसके लिए मैं महाराष्ट्र के पुलिस डिपार्टमेंट का तहे दे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ असल डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर नरसिंह अब्दुल गाय समर खान ये इन्होंने मुझे आमंत्रण दे के यहाँ पर बुलाया है कि आज ईद है साहब हमें मैं तो हर साल आता ही हूँ लेकिन फिर भी मुझे बुलाते हैं कि भाई आ जाओ गाय समुद्र साहब पहली बार मैं यहीं पे आया हूँ आप बहुत सारा जगह जाना है मुझे मेरे जो मुस्लिम बांधव है जो कल्याण है ठाना है भिवंडी है पूरे महाराष्ट्र पूरे भारत के अंदर मैं उनको खूब खूब बधाई देता हूँ शुभकामनाएँ देता हूँ कि जो कुछ लोग कुछ लोग हिंदू और मुस्लिम का जो नॉर्मल कुछ होता है तो भड़काव भाषण करके हिंदू और मुस्लिम में झगड़ा लगाने का जो कार्य करते वो कहीं ना कहीं जो रुकना चाहिए कारण ये जो झगड़ा लगाने वाले कुछ लोग हैं जो उनको पॉलिटिकल में उनको फ़ायदा मिलता है यही लोग वो पॉलिटिकल खेलते के समाज में वातावरण ख़राब करने का लेकिन जो हमारा जो समाज है हिंदू है मुस्लिम है क्रिश्चन है सिख है ईसाई है हम सब एक है और एकजुट रह के ये भारत देश जो है हमारा अखंड भारत है इस अखंड भारत देश में सब समाज के जाति धर्म के लोग है और यहाँ पे कोई भी अनुचित प्रकार होएगा नहीं यह मिलजुल के सब त्यौहार बनाते हैं और ये भी त्यौहार ईद का त्यौहार भी आज खूब सूरत से अच्छे से बन रहा है और सभी को हम मुलाकात दे रहे हैं सबका जायजा ले रहे हैं कि कहीं कुछ गड़बड़ी तो नहीं लेकिन सब त्योहार अच्छे से यहाँ पे मुस्लिम भाइयों को मिल के जा रहा है और यही मैं आज के रमजान के ईद के दौरान कहूँगा कि रमजान इतना तो सुंदर है पूरा महीना इनका तो रोजे में चला जाता है रोजे के टाइम में पूरे वेस्ट करके पूरा दिन अपना ये गुजार के पूरा रात को ये रोज रोजा सात पावने सात बजे छूटता है और आज ही का दिन आज पूरा दिन खत्म हो रही है और आज ये रोज ईद जो है पूरे धूमधाम से हो रही है पूरे भारत के अंदर महाराष्ट्र के अंदर और कल्याण डूंगुली के अंदर देखिए जय भीम जय बुद्ध जय भारत और जय भीम okay. आज रमजान ईद आता है दिवस हमका है हमसे कार्यकर्ते कार्य या शहराचे प्रमुख संघटक म्हणून शमशेर खान यांनी या हे या आज आयोजन केलं आहे त्या रमजान ईदच्या आमच्या रिपब्लिकन पक्षाच्या वतीने माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष रामदासी आठवले साहेबांच्या वतीने सगळ्यांच्या वतीने रमजान ईदच्या पूर्ण महाराष्ट्र देशाला आम्ही त्या ठिकाणी शुभेच्छा देतो आहे आणि आज आनंदाचा दिवस आहे सगळे कार्य असंख्य कार्यकर्ते इथे उपस्थित आहेत तर आमचे डोंबिली शहराचे अध्यक्ष किशोर मगरे आहेत या कल्याण जिल्ह्याचे सचिव सिद्धा सिद्धार्थ रणपिसे कल्याण जिल्ह्याचे प्रमुख सचिव आपले रमेश बर्वे त्याचप्रमाणे छापो बाल आहेत आणखी श्याम कुषारकर आहेत दिलीप वा नागरे आहेत शमशेद शमशेद खांत आहे गत संजय आहेत रोशन खाल आहेत रमेश बर्वे आहेत नीता मोरघडे आहेत हरगीस खान आहेत चमनम खान आहेत आपले पट्टेकर आहेत तर या सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या उपस्थितीमध्ये काळजी आहेत सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या उपस्थितीमध्ये असं काय नाही हा उघाडे आहेत या सगळ्या रिपब्लिकन पक्षाच्या कार्यकर्त्यांच्या उप उपस्थितीमध्ये रमजान इत्या आपण त्यांना शुभेच्छा देण्यासाठी आलो आहे त्यांना ते शुभेच्छा देऊन त्यांचं आयुष्य चांगलं जावं त्यांचा रोजगार चांगलं होवं आम्ही करतो अल्लाह नक्कीच हे आमचं म्हणणं ऐकून राहील थँक्यू या होत्या आजच्या ताज्या घडामोडी अशाच ताज्या घडामोडींसाठी परत भेटू तोपर्यंत जय हिंद जय जै महाराष्ट्र